दिन किसान का बेटा उसे खेत में ले गया। खेत की ठंडी हवा में मुर्गी ने एक अंडा दिया। थोड़ी देर बाद उस अंडे से एक छोटा सा प्यारा चूजा निकल आया। बेटा खुशी से झूम उठा, लेकिन मुर्गी रोने लगी। बेटे ने पूछा, माँ, तुम रो क्यों नहीं हो? मुर्गी बोली, मैं खुश हूँ, लेकिन कोई हमारी मेहनत को पसंद ही नहीं करता। न कोई लाइक, न सब्सक्राइब।